दोस्तों, एक छोटा सा सपना लेकर मैंने ये फूड कार्ट शुरू किया था। हाँ, मुश्किलें आईं, कभी लगता था कि शायद ये सपना अधूरा का अधूरा रह जाएगा। लेकिन फिर एक बात समझ आई, असली टेस्ट सिर्फ खाने में नहीं, हिम्मत में होता है। जो कस्टमर आज भी आते हैं स्माइल के साथ, भैया एक प्लेट और देना, कहते हैं, वही मेरी असली पेमेंट है। हर स्ट्रगल ने सिखाया कि गिरा हुआ सिर्फ वही है जो फिर से उठने की कोशिश नहीं करता। आज मैं फिर तैयार हूँ, नए डिशेस, नए ऑफर्स, नए जज्बे के साथ, क्योंकि ग्रिलविश सिर्फ एक फूड कार्ट नहीं, ये एक वादा है कि हर प्लेट के साथ आपको मिलेगा प्यार, मेहनत और सच्चा स्वाद। तो आइए और इस सफ़र का हिस्सा बन जाइए, क्योंकि खाना तो सब जगह मिलता है, पर दिल से बना खाना सिर्फ यहीं। ग्रिलविश, इट्स ऑल योर्स।